अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर से होंगे। तो आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। और अभी मैं ना एक मिनट ज़रा मैं ज़रा ये कुछ सामान उठा लूँ ज़मीन से, फिर व्लॉग स्टार्ट करती हूँ। तो कैसे आप सब, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर से होंगे। तो मैं ना अभी मुल्तानी मिट्टी की ये जो चंक्स थे ना देखने लगी थी, ये निकालने लगी थी। तो मैंने सोचा व्लॉग में निकालते दिखाती हूँ, आपके साथ शेयर करती हूँ। तो भाई व्लॉग कल बनाया लेकिन उसमें पता नहीं क्या मसला हुआ, तो मैंने फिर उसको अपलोड नहीं किया। कल का व्लॉग बना पड़ा हुआ था मेरे पास, परसों का बल्कि। तो कल बारिश शुरू हो गई थी, मैं वीडियो बनाने ऊपर आई हूँ तो बारिश शुरू हो गई थी। मेरा उस टाइम मोबाइल चार्जिंग पे लगा हुआ था, तो मैंने इस टाइम इसलिए उसको मतलब वीडियो नहीं बना पाई, व्लॉग नहीं बना पाई कि बारिश वगैरह जब हो रही थी इतनी तेज़ और धूप निकली हुई थी। धूप में बारिश हो रही थी तो लग ही नहीं रहा था बारिश होगी, लेकिन फिर भी अल्लाह पाक की कुदरत है, अल्लाह का हुक्म हो तो क्या नहीं हो सकता। तो बारिश हो रही थी, फिर मैंने पढ़ाई है, अपनी वीडियोस वगैरह बनाई, नीचे काम वगैरह जो भी था। फिर मैंने कोई कल वीडियो अपलोड भी नहीं किया। आजकल यही चल रहा है, एक दिन वीडियो डाल दी, एक दिन छुट्टी कर ली, एक दिन कोई पुरानी डाल दी, मतलब बहुत बेतरतीबी काम में हुई है। खैर, काम को करते हैं, टाइम को वेस्ट किए बिना। तो मैं ना ज़रा ये सारा सेटअप वहाँ से क्लियर डर्ट कर दूँ, जो उधर गिरी हुई है ना, वो ब्रश पड़ा हुआ है तो क्लियर कर दूँ जगह। फिर मैं उधर आपको ना ये चंक्स रखते हुए दिखाती हूँ। अच्छा, वो जगह मैंने साफ़ कर ली है। अब मैं ना ये जो चंक्स है ना, इनको निकालते हुए आपको दिखा देती हूँ थोड़ा बहुत, ठीक है। तो सबसे पहले ये देखिए, इससे मैं देखती हूँ निकाल के निकलता टेक्सचर सही से, क्योंकि मुझे भी आइडिया नहीं है। शिट, बड़े प्यारे से कैसे चंक निकला। देखिए, बस हमें एक ही निकालना था, बाकी हम इसके बगैर ही मदद के निकाल लेंगे। इतनी हमें क्या हराई हुई है। तो वहाँ चंक रखते हुए मैं आपको दिखाती हूँ। इतनी सॉफ्ट है ना ये, इसको हैंडल करना ही बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन ये हमारा टेक्सचर जो है ना माशाल्लाह बहुत आउट क्लास बना है। बहुत ही ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड, ये देखिए माशाल्लाह से बना है। अनएक्सपेक्टेड क्या, मुझे पता था सॉफ्ट होगा इंशाल्लाह ताला, बस मेहनत लगी। बिग चंक, अच्छा ये देखें, ये मैं टेक्सचर की चंक रखती जा रही हूँ। और ये वाले जो है ना छोटे छोटे, इनको नहीं मैं रखूँगी, इनको मैं ना क्या कहते हैं, क्रम्बल करके कोई दूसरी शेप बना लूँगी। इतने छोटे छोटे चंक्स नहीं मैं रखती है। तो ये जो बड़े बड़े साइज़ के चंक्स है यही रखूँगी। एक मिनट ज़रा मैं ये दूसरा टब इधर कर दूँ। अब ये वाला टब है, इसको निकाल लेते हैं, ठीक है। तो नज़र आ रहा है आपको, थोड़ा सा टब में इधर कर देती हूँ ताकि आपको सही से नज़र आ सके। और ये देखिए, ठीक है, बस ये वाली शेप सारा टेक्सचर जो आपके सामने रखती जा रही है, क्योंकि ओहो इनको ना मैं इस तरीके से रखती हूँ, जगह ना ज़्यादा ले ना, वो रखने में बहुत ज़्यादा ये जगह ले लेंगे। टेक्सचर कह रही हूँ, ये टेक्सचर तो हमने ना बहुत ज़्यादा कंजूसी करके टेक्सचर को रखना है जगह में। ये देखिए, सही है। तो ये मैंने जो बचे हुए पीसेस हैं उनको मैंने रख दिया, उनको मैंने नहीं क्या कहते हैं उधर रखा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा छोटे पीसेस हैं। और ये जो चंक्स है मैंने रख दिए हैं, बिग स्लैब्स हैं, और इनको हम क्रम्बल कर लेते हैं, ठीक है। जो ये वाले हैं, ये देखिए, आपको डैम मुल्तानी मिट्टी का टेक्सचर का क्रम्बल दिखाती हूँ। साउंड है ही नहीं, बिल्कुल ही साउंड है ही नहीं इसका। चलो मैं इधर रखती हूँ माइक, ये देखिए
आय हाय, इसको क्या मैंने क्रम्बल करना है। माइक को ना हम टब में रख लेते हैं। वेट, इतने पोस्टर टेक्सचर को क्या क्रम्बल कर देंगे। थोड़ा अट्रैक्टिव थंबनेल बनाते हैं, ठीक है। जिनको मुँह में पानी आ रहा होगा उनको इसके टेक्सचर को देख के बहुत मुँह में पानी आ रहा है। काली मिट्टी तो भाई आप लोगों को ये सूखा हुआ टेक्सचर देखें, सॉफ्ट है। तो भाई मैंने कहा तो इसे डैम करने आपको दिखाती हूँ इस टेक्सचर की कैसा ही है। सही है, मज़ा आया देख के कि नहीं। बहुत सारा टेक्सचर। चलो मैं इस पर पानी डाल के रख दूँ, मैं पानी लेकर आती हूँ और इसको मिक्स करके ना रख देते हैं। एक सब्सक्राइबर है, उन लोगों की बर्थडे थी, उन्होंने मुझे 5-6 दिन पहले कहा था कि मेरी 5 दिन पर बर्थडे आ रही है। मुझे उन्होंने ना तारीख नहीं बताई है, बस उन्होंने कहा 5 दिन बाद मेरी बर्थडे है। तो मैंने भी उस पर डंगर, मुझे पता ही नहीं चला क्या तारीख होगी। तो मैंने उसने बस उनकी रिक्वेस्ट को नोट कर लिया था, लेकिन ये नहीं मैं जान सकी कि कौन से 5 दिन बाद तारीख आती है। तो आई एम सॉरी, मैं आपके लिए वीडियो नहीं बना पाई है उस, लेकिन अगर मैं आज आपके लिए बना दूँगी, ग्रेट डेट की आपने मुझे रिक्वेस्ट की थी, तो मैं आज उसकी आपके लिए वीडियो बना दूँगी, ठीक है। और आई होप कि टेक्सचर ड्राई हो चुका हो कम्प्लीटली, सही है। तो इसको हम वाटर ऐड, हम इसके अंदर वाटर डालते हैं। क्या? नहीं मुझे नहीं है। ये देखिए इतना सा पानी डालेंगे, हमने इतना ज़्यादा शोरबा नहीं बनाना इसका। ये देखिए ओए होए क्या गजब की खुशबू है। मैं ये कह रही, मैंने शोरबा तो बहुत ज़्यादा डाल दी। मैं इसको किसी चीज़ में एडजस्ट करके रखती हूँ, क्योंकि वरना ना ये इसी टब में पड़े पड़े ना लिक्विड ही रहेगी। मुल्तान मिट्टी का टेक्सचर को ना मुझसे पूछी थी, आपको ठंडी ठंडी फीलिंग्स नहीं आ रही है इसको मिक्सिंग के वक्त? तो बड़ा ठंडा टेक्सचर है, मसलन बहुत लाइट टेक्सचर है। एक होता है टेक्सचर का वेट होता है और टेक्सचर बहुत ज़्यादा मिक्सिंग के वक्त थकावट हो जाती है, वो चीज़ नहीं है। टेक्सचर बहुत ज़्यादा वेटलेस है और बहुत ही ज़्यादा लाइट है। और इसको जब मैं मिक्स कर रही होती हूँ, इसकी वीडियो बना रही होती हूँ, बिल्कुल ही लाइट वेट होता है। कोई इसके अंदर वो है ही नहीं कि हैवी और क्रम्बलिंग ना हो पाई है, उठाया ना जा रहा है, मिक्स ना हुआ जा रहा हो। बहुत ज़बरदस्त टेक्सचर है ये वाला, ठीक है। इवन कि मेरी डेट्स वाले टेक्सचर वेटलेस है, इतने ज़्यादा हैवी नहीं है वो। और उनको क्रम्बल करते हुए भी चाहे इतना बड़ा चंक हो, इतना बड़ा हो, हाथ थकते नहीं उठाते हैं। बहुत लाइट वेट है माशाल्लाह हर टेक्सचर का। हम इसको रख दें। टेक्सचर मैंने ना बकेट में डाल के रख दिया है। मैंने कहा कि मैं क्या ये टब्स जो इनको वॉश करने जा रही हूँ मैं, तो मैं इनको वॉश करके आती हूँ। टब्स में वॉश करके ले आई हूँ और माइक की तरफ बाजी। अच्छा, तो अब मैंने वो चंक्स भी रख दिए, देख लें आपके सामने। अब इंशाल्लाह ताला धूप लगेगी तो ये ड्राई हो जाएंगे। और आप मुझे बताना इसकी वाटर क्रम्बलिंग करनी है, क्या करनी है। मैं सोच रही हूँ, मुझे स्मैशिंग की रिक्वेस्ट आई थी, तो स्मैशिंग कर देंगे इसकी ना, चंक्स बना के ना छोटे छोटे पीसेस, तो इसकी स्मैशिंग कर देंगे। और वाइट डेट भी माशाल्लाह सूखने पे है, बस थोड़ी सी डैम्प होंगी मे अंदर से। और इस टाइम माशाल्लाह मेरी सब डेट्स के चंक्स टेक्सचर जो ड्राई होने के
प्रोसेस पे हैं, कंप्लीट भी कुछ ड्राई हो चुके हैं, कुछ अभी कभी ये जो मैंने आपके सामने निकाली है अभी भी डैम्प है। और मड वाला टेक्सचर भी मेरा माशाल्लाह से ड्राई हो चुका है। और वो जो रेड क्वीन कह रही हूँ ऑल डर्ट टेक्सचर की जो मैंने क्रम्बलिंग की थी उसके ये चंक्स है, ये देखें सेम ही लग रहे हैं। मुझे यकीन करें कुछ इसमें डिफरेंट नहीं लग रहा है, इधर रख दो, डिफरेंट नहीं लग रहा। तो आप लोगों के सामने एक दफ़ा मैं इसकी क्रम्बलिंग कर दूँगी। अगर इसका साउंड डिफरेंट लगा, इसका टेक्सचर डिफरेंट लगा क्रम्बलिंग वाइज, तो मे बी मैं इसको सेपरेट ही रखूँ। मगर अगर मुझे सेम ही लगी ना ये चीज़ सारी क्रम्बलिंग वाइज, तो फिर मे बी मैं इसको किसी भी टेक्सचर में ऐड कर दूँ। ठीक है, ये जस्ट मैं अभी नहीं करूँगी, जब मैं टेक्सचर की एक दफ़ा वीडियो बना लूँगी सेपरेट। उसके बाद जो भी रिज़ल्ट होगा आप लोगों ने खुद मुझे बताना है डिफरेंस क्या है इस टेक्सचर में। ठीक है, और ये रेड शिट बैड, अभी मेरा वो मोबाइल गिरने वाला था। हाँ जी, मैं ना ये देख रही थी कि ये मैंने ना उस दिन की इसमें रेड जो लिक्विड बच गया था ना, वो मैंने जो चंक्स निकालती ना, तो जो पाउडर या वेस्ट है जो भी है बचता है ना, उसको मैं इस तरह से रख देती हूँ। ये देखिए, तो वो शेप जो थी ना फिर रेडी हो जाती है इस तरह से। देखिए, तो ये रेड थी मेरी, इसको मैं इधर रख देती हूँ। और मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि जो रेड क्वीन डर्ट है ना, इसकी आपने ड्राई क्रम्बलिंग करनी है इसी तरह। किसने रिक्वेस्ट की थी? प्रीटी स्मार्ट ने की थी, आई थिंक, शायद उन्होंने की थी। तो प्रीटी स्मार्ट इंशाल्लाह ताला मैं आपकी रिक्वेस्ट ज़रूर पूरी करूँगी। तो और हाँ, क्या कहने लगी थी मैं, अभी बहुत सारे काम मेरे पड़े हुए करने वाले। यकीन करें, भी मैंने वो ग्रे डर्ट का टेक्सचर रेडी करना है, वो मेरा सीमेंट सैंड वाला टेक्सचर जो जमा पड़ा है उसको क्रश करना है, और रेड डर्ट को सेपरेट करके उसका लिक्विड बनाना। मतलब ये सारे काम एक दिन के नहीं, ये एक दिन में एक काम होगा, एक काम होगा, क्योंकि हर काम को करने में ना बहुत ज़्यादा एक टाइम चाहिए। तो अभी मैं एक वीडियो बना लूँ जल्दी से, है इतनी ज़्यादा बक करके ना टाइम निकल जाना मेरा से। तो मैं ना वीडियो बना लूँ। और ये जो आपको लंडा बाज़ार नज़र आ रहा है, लंडा बाज़ार, तो मैं ग्रे डर्ट की वीडियो बनाने लगी हूँ। फिर आपसे मैं मिलती हूँ वीडियो बनाने के बाद, क्योंकि क्लाउडी वेदर अभी भी है माशाल्लाह से, बादल आए हुए हैं। और अगस्त तो दिखा रहे भाई गर्मी बड़ी शिद्दत की है। फिर देखो कोई इतना चढ़ गया, तो मैं जल्दी से वीडियो बना लूँ, फिर मिलते हैं आपसे। ठीक है। अच्छा, मैं ना सोच रही थी कि मेरा जो रात काम ना चौपट हो जाए ना जब, तो मेरा दिल कुछ नहीं करने को करता है। अब ये देखें, इतना सा पीस है ग्रे डर्ट का, तो मेरा नहीं दिल चाह कि मैं इसको रखूँ। मैं कहा मैं आपके लिए क्रम्बल कर देती इसको। आप कहेंगे नहीं क्योंकि चमड़ा वाले क्रम्बलिंग करती है, क्योंकि बाकी सारे जो पीसीज है ना तो इसके लिए पड़े हुए हैं, वीडियो के लिए, बर्थडे वीडियो के लिए। कौन शेप में मैंने काटे हुए हैं। पक्का ग्रे डर्ट का ना टेक्सचर रेडी करूँगी। और ग्रे डर्ट माशाल्लाह सूख गई है काफ़ी हद तक,